अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं आप सभी का हमारे इस मोहम्मदी ज्ञान हिंदी इस्लामिक चैनल पर। मैं हूं मोहम्मद फैज और आप देख रहे हैं मोहम्मदी ज्ञान हिंदी इस्लामिक चैनल। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस मोहम्मदी ज्ञान हिंदी इस्लामिक चैनल को आप सभी के साथ की बहुत ज़रूरत है, तो इस चैनल को दिल से सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। चलिए अल्लाह के प्यारो, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दीनी भाइयों, आज के इस वीडियो में हम चार रकात फर्ज नमाज पढ़ने का तरीका बताएंगे। वीडियो को पूरा देखें, इंशाल्लाह ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके अपने करीबी लोगों तक ज़रूर शेयर करें। चलिए अल्लाह के प्यारों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको नियत करनी है। आप दिल में नियत कर लें कि फला नमाज पढ़ रहा हूँ तो हो जाएगा, लेकिन जुबान से कहना हो तो कुछ इस तरह से कहें, मैं नियत करता हूँ चार रकात नमाज फर्ज वक्त इशा का वास्ते अल्लाह ताला के लिए, रुख या मुंह मेरा काबे की और पीछे इस इमाम के अल्लाहु अकबर। अगर अकेले पढ़े तो नियत में पीछे इस इमाम के ना कहें। आप दोनों हाथों को कानों तक उठा के बाद हाथ बांध लें और फिर सना पढ़ें। उसके बाद आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह और सूरह फातिहा पढ़ें और सूरह फातिहा के साथ कोई सूरह मिला लें, कुछ इस तरह से। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة فاجعلهم كعصف مأكول। गौर कीजिएगा, अगर इमाम के पीछे हो तो सिर्फ आप सना पढ़कर खामोश खड़े रहें। इमाम साहब किरत करेंगे, आप उसको खामोशी से सुनें। इतना पढ़ने के बाद आप रुको और दोनों सजदे मुकम्मल करें, कुछ इस तरह से। अल्लाहु अकबर سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى
الأعلى سبحان ربي الأعلى. रुकू और दोनों सजदे मुकम्मल करने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सीधा खड़े हो जाएं कुछ इस तरह से. अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر تحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. पूरी अत्तहियात पढ़ने के बाद अब अल्लाहु अकबर कहते हुए सीधा खड़े हो जाएं और पहले की तरह हाथ बांध लें, फिर बिस्मिल्लाह और पूरी सूरह फातिहा पढ़ें और कीजिएगा. चार रकात फ़र्ज़ नमाज में, तीसरे और चौथी रकात में आपको सिर्फ सूरह फातिहा पढ़नी होती है, उसके साथ कोई भी सूरह या आयत नहीं मिलानी होती है. अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر تحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور इतना पढ़ने के बाद आप सलाम फेर लें। सलाम पहले दाईं ओर और फिर बाईं ओर फेरें, कुछ इस तरह से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस तरह आपकी चार रकात फर्ज नमाज मुकम्मल हुई। मेरे दीनी भाइयों, अगर आप नमाज का तरीका पूरी डिटेल में समझना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें रुकू और सजदा कैसे करें, अत्तहियात के लिए कैसे बैठे, सब डिटेल में एक्सप्लेन किया है, तो उस वीडियो को जरूर देखें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम।